अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ होम रेमेडीज़ की रेसिपी जो कि सर्दी और खांसी के लिए है। बहुत आसानी से हम इसे घर पर तैयार कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम चाटन तैयार करेंगे। चाटन के लिए मैंने 1 चम्मच लौंग का पाउडर लिया है और उसी के साथ मैंने 1 चम्मच काली मिर्च का भी पाउडर लिया है। 1 चम्मच अदरक का पाउडर है। हाफ़ टी स्पून हल्दी भी ऐड करेंगे, हल्दी का पाउडर, और 1 चम्मच हम इसमें शहद मिक्स करेंगे। ये बहुत अच्छा चाटन बनकर तैयार होता है। हम इसे बच्चों को भी दे सकते हैं। जब खांसी सर्दी हो तो हम इसे आराम से बच्चों को पिला सकते हैं। इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें हाफ़ टी स्पून हनी और ऐड करेंगे और इसे मिक्स करेंगे। इसका इस्तेमाल हमें इस तरीके से करना है कि इसे हमें दिन में 2 मरतबा लेना है, 1-1 चम्मच, और बच्चों को देना है तो आधा चम्मच हम दे सकते हैं। अब हम काढ़ा तैयार करेंगे। काढ़ा तैयार करने के लिए मैंने 2 कप पानी लिया है, उसमें 2 इलायची, हरी इलायची और अदरक का टुकड़ा डाल दिया है। 1 इंच का अदरक का टुकड़ा लिया था। उसी के साथ 5 लौंग डाल दी है। 1 टीस्पून काली मिर्च है दरदरा पिसा हुआ, और 1/4 टीस्पून अजवाइन है। 1 इंच का दालचीनी का टुकड़ा है और 1/4 टीस्पून टर्मरिक पाउडर है। 1 पिंच हम काला नमक लेंगे। इसे मिक्स करेंगे। हमें इसे इतना पकाना है कि ये 2 कप का 1 कप पानी रह जाए, यानी कि 1 कप काढ़ा तैयार हो जाए। इसमें हम तुलसी के पत्ते भी ऐड कर सकते हैं। काढ़ा तैयार हो गया है तो हम इसे अब छान लेंगे। इसे भी हमें दिन में 2 मरतबा इस्तेमाल करना है। जब भी हम इसे इस्तेमाल करेंगे तो हम थोड़ा सा नीम गरम लेंगे। तो 2 टेबल स्पून मैंने नीम गरम काढ़ा लिया है। उसमें 1 टीस्पून हम इसमें हनी ऐड करेंगे। हनी हम अपने हिसाब से ले सकते हैं, टेस्ट के हिसाब से। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसका इस्तेमाल करेंगे तो काढ़ा और हमारा चाटन तैयार हो गया है। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।